गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और खुशबाश होंगे। इस टाइम सुबह के मॉर्निंग के 8 बज रहे हैं और बहुत खूबसूरत और ब्यूटीफुल मौसम हो रहा है। हल्की हल्की बारिश हो रही है और बड़ा खूबसूरत सुहाना मौसम है। मैंने कहा क्यों ना मैं आपको बाहर लेके जाऊं और मॉर्निंग वॉक की सैर कराऊं, क्योंकि इस मौसम में आप निकले तो बड़ा मज़ा आता है और स्पेशली मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि बड़ा खूबसूरत मौसम में तो दिल खुशबाश हो जाता है। आपको एक अच्छी फीलिंग्स होती हैं, बहुत मज़ा आता है। तो इंशाल्लाह ताला मैं आपको लेके चलता हूँ। इस टाइम बारिश तो बहुत हल्की हल्की हो रही है। बारिश बहुत पहले से काफ़ी देर से स्टार्ट हुई हुई थी, लेकिन अब स्लो हो गई है। मैंने कहा चलें मैं इसी में आपको लेके जाता हूँ और दिखाता हूँ आपको। इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छा लगेगा, बहुत मज़ा आएगा इंशाल्लाह ताला। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मेरे वीडियो को ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे एक छोटे से शॉर्ट ब्रेक के बाद। गाइस ये देख रहे हैं आप, ये सब गवर्नमेंट के क्वार्टर्स हैं। बहुत खूबसूरत जगह है, बहुत अच्छी जगह है, बड़ा मज़ा आता है। मौसम देख रहे हैं आप, क्या लाजवाब हो रहा है, खूबसूरत। बारिश होने से ये देखें आप, सारे ग्रीनरी जो है खूबसूरत हो जाती है, ब्यूटीफुल हो जाती है। क्योंकि लाज़मी बात है, बारिश से सारे पत्ते जो होते हैं दरख्त धुल जाते हैं तो बड़े अच्छे खूबसूरत लगते हैं। ये देखें आप, आसमान पे देखें कितने काले बादल हैं, खूबसूरत। वैसे तो बताई भी थी कि बारिश जो है क्या कहते हैं होनी है, लेकिन अब स्टार्ट हुई है जाके। 2 दिन सुना है बारिश है। अब देखें इंशाल्लाह ताला, क्योंकि अब बारिश होगी तो लाज़मी बात है ठंड हो जाएगी। ये जो बारिश होती है ये सर्दियों की बारिश होती है। तो इसे जितनी भी तेज़ बारिश होगी, जितने दिन बारिश होगी, इतनी सर्दी और ज़्यादा इस्लामाबाद में हो रही है, क्योंकि आपको पता है इस्लामाबाद में अब ठंड शुरू हो चुकी है। गाइस आप ये देख रहे हैं, ये सारे क्वार्टर्स गवर्नमेंट के हैं। बड़े खूबसूरत क्वार्टर्स बने होते हैं। ये जब इस्लामाबाद बना तो उस टाइम ये G6 G7 बना था। ये देखें, ये है G7-2। हमारी जो स्ट्रीट है वो 13 है। वो देखे सामने क्या बिल्डिंग खूबसूरत दिख रही हैं। सेंटर ऑफ मॉल भी नज़र आ रहा है। मैं आपको इंशाल्लाह ताला करीब से दिखाऊंगा, आगे रोड पे जाऊंगा और ज़्यादा करीब आपके हो जाएगा तो बड़ा अच्छा लगेगा। गाइस मैं निकला हूँ मॉर्निंग वॉक के लिए, और मॉर्निंग वॉक के लिए मैं बड़ा खूबसूरत, जब रोमांटिक मौसम हो, बारिश हो रही हो, खूबसूरत समा हो, तो मॉर्निंग वॉक का अलग ही मज़ा होता है। तो मैंने कहा मैं क्यों जाऊं और आपको भी दिखाऊं, क्योंकि ऐसे मौसम में जब आप मॉर्निंग वॉक पे निकलते हैं और स्पेशली मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त हो, तो आपको वॉक करने का मज़ा आता है। वॉक का असल मज़ा ही मौसम अच्छा हो, ब्यूटीफुल हो। अब तो वैसे इस्लामाबाद में ठंड शुरू हो गई है तो बड़ा खूबसूरत अच्छा मौसम हो रहा है इस टाइम। मैं आपको आगे लेके चलता हूँ जब तक आप देखें यहाँ के नज़ारे। गाइस आप यहाँ की रोडें देखें कितनी खूबसूरत हैं। जब बारिश होती है और धुल जाती हैं। ये देखें ग्रीनरी कितनी खूबसूरत हो जाती है। यहाँ पे इस्लामाबाद में यही चीज़ मुझे अच्छी लगती है। यहाँ पे जब बारिश होती है ना तो खूबसूरती और छा जाती है। ये देखें कितने पत्ते गिरे हुए हैं, छड़े हुए हैं। लाज़िम बात है, जब यहाँ बारिश होती है ना, बहुत आंधी और तेज़ आंधी के साथ बारिश होती है। ये मैं आपको रोड पे लेके जा रहा हूँ, रोड का समा दिखाता हूँ। ये बेसिकली ये जो एरिया है ये है ब्लू एरिया, पूरा ब्लू एरिया। आज आपको पता है सैटरडे और संडे मेरा भी ऑफ होता है 2 दिन। तो ये देखें आप हसीन नज़ारे, ये रोड देखें आप, इधर की देखें, वो सामने देखें आप, वाह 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 वाह। और ये मैं आ गया हूँ दूसरी साइड पे, ये मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ देखें सारी, यहाँ पे एक खासियत है आपको, सुबह ही सुबह, बल्कि ये इस टाइम तो 8:30 हो रहे होंगे, सुबह 6-7 बजे यहाँ सारी शॉप्स ओपन हो जाती हैं। मेडिसिन्स की हर शॉप ज़्यादातर ओपन होती हैं। वो देखें कोयटा होटल, खूबसूरत होटल,
और आपको पता है जब बारिश हो तो चाय और पराठे खाने का तो मज़ा ही अलग है, चाय पीने का मज़ा ही अलग आता है। गाइस इस टाइम बारिश रुक चुकी है, मैंने छतरी भी फोल्ड करके अपनी जेब में रख ली है क्योंकि बारिश इस टाइम हो नहीं रही। ये देखिए आप ऊपर से फ्लाईओवर से मेट्रो जा रही है, मैं आपको और करीब से दिखाऊंगा, बड़ा अच्छा लगेगा। वो देखें गाइस, वो है सामने यूफोन की बिल्डिंग, कितनी खूबसूरत बनी हुई है। ये देखें सफाई हो रही है, यहाँ तो आपको हर वक्त सफाई मिलेगी, किसी टाइम भी आप आएंगे आपको सफाई होते हुए नज़र आएगी। वो देखें आप सामने सेंटोरस मॉल, खूबसूरत मॉल, ब्यूटीफुल मॉल, बड़ा अच्छा लगता है जब आप यहाँ आते तो। ये सेंटोरस मॉल सामने देख रहे हैं, दोनों खिलाड़ी बने हुए हैं। इस्लामाबाद में ज़्यादातर जो है ना सफाई का बड़ा ख्याल रखा जाता है क्योंकि लाजमी बात है यहाँ फॉरेनर्स भी आते हैं, बड़े बड़े लोग रहते हैं, मिनिस्टर्स रहते हैं यहाँ तो। ख़ास तौर पे स्पेशली जो ये ब्लू एरिया जो है ये बड़ा खूबसूरत और पॉपुलर एरिया कहलाता है। यहाँ ज़्यादातर जो है क्या कहते हैं, बहुत ही ज़्यादा लोग यहाँ पे घूमने फिरने के लिए आते हैं और ऐसे मौसम में तो ख़ास तौर पे आते हैं। गाइस सुबह की मॉर्निंग वॉक का तो मज़ा ही अलग होता है, बड़ा ब्यूटीफुल होता है। ये देखिए ये है नादरा ऑफिस, बहुत बड़ा ऑफिस है, यहाँ पे बहुत रश रहती है, यहाँ 24 आवर्स आपको रश मिलेगी। ये देखिए भाई सफाई कर रहे हैं। ये देखिए जमील स्वीट, इसकी बड़ी ज़बरदस्त हलवा पूरी होती है। इंशाल्लाह ताला अभी थोड़ी देर में हम आएंगे, छोटे जब ये सब उठ जाएंगे घर वाले, क्योंकि छुट्टी जब होती है 2 दिन छुट्टी होती है तो हलवा पूरी खाने का आपको पता है अलग ही मज़ा होता है, मज़ा आता है। और वैसे भी स्पेशली जो है मुझे हलवा पूरी जो है बड़ी पसंद है। मैं कहता हूँ चलो ज़्यादा नहीं तो महीने में 1-2 दफ़ा ज़रूर आप खाएँ, वैसे ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। देखिए कराची जायका बिरयानी, कराची के नाम पे बिरयानी तो खोली हुई, लेकिन कराची जैसी बिरयानी नहीं होती, वो मज़ा नहीं है, टेस्ट नहीं होता। यहाँ असल में पुलाव को भी ये बिरयानी कहते हैं बस इस्लामाबाद का एक ट्रेंड ऐसा है। ये देखें होटल, कितना खूबसूरत होटल बना हुआ है। यहाँ देखें लोग कहते हैं पैसा नहीं है, कितनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं। वो देखें सामने कितनी बड़ी फॉर्च्यूनर जा रही है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ। फिर लोग कहते हैं पैसा नहीं है, गुर्बत है, परेशानी है, लेकिन यहाँ लोगों के पास पैसा जब नज़र आता है। वो देखें आप सामने मेट्रो जा रही है, कितना खूबसूरत लग रहा है। ये देखें पापा जॉन, यहाँ ज़्यादातर जो है खाने के रेस्टोरेंट्स भी बहुत हैं, पिज़्ज़े के और आम देसी वैराइटीज़ भी है। यह भी एक न्यू खुल रहा है, बट ये देखें डॉलर हाउस, हलीम घर, खूबसूरत ब्यूटीफुल। तो देखें आप मेट्रो आपको दिखाता हूँ, कितनी खूबसूरत मेट्रो है। वाह ब्यूटीफुल सीन। ऐसे सीन आपको सिर्फ इस्लामाबाद में मिलेंगे क्योंकि इस्लामाबाद असली जगह है जहाँ लगता है कि आप किसी एक फॉरेन कंट्री में कर रहे हैं। हमारा इस्लामाबाद भी किसी से कम नहीं है, यहाँ आएंगे तो आपको बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छे मनाजिर लगेंगे। गाइस ये देखिए पीछे मेट्रो जा रही थी, मेट्रो स्टेशन है असल में। मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ मेट्रो स्टेशन जहाँ मैं उतरता हूँ, ऑफिस के लिए जाता हूँ। ये है कहलाता है स्टॉक एक्सचेंज का मेट्रो स्टेशन। यहाँ पे उतर के मेरा घर करीब है, वॉकिंग डिस्टेंस में, तो इतना फील नहीं होता। लाजिम बात है चलने फिरने की इतनी आदत हो चुकी है तो बड़ा अच्छा लगता है जाते हुए। और वैसे भी एक बात है, इस्लामाबाद में आप ज़्यादा वॉक करेंगे चलेंगे मज़ा ज़्यादा आएगा क्योंकि ग्रीनरी होती है, खूबसूरती होती है, तो आपको आँखों को बड़ी ठंडक मिलती है, बड़ा अच्छा लगता है, बहुत ही मज़ा आता है।
और स्पेशली ऐसा मौसम हो, ये देखें काले बादल छाए हों, तो फिर तो बात ही अलग है। वाह गाइस, मैं जो ये आपको दिखा रहा हूँ ये सिर्फ एक छोटा सा ब्लू एरिया है। ब्लू एरिया भी डी चौक तक बस जाता है, उसके बाद आगे नहीं है। और भी खूबसूरत खूबसूरत प्लेस हैं यहाँ। आप जाएँ तो आपका दिल खुश हो जाएगा, आप कहेंगे यार जाने का दिल नहीं चाहेगा आपका। जो इस्लामाबाद आता है उसका जाने का दिल नहीं चाहता, वो कहता है कि मैं यहीं रह जाऊँ। लेकिन यहाँ रहना बड़ा मुश्किल है। यहाँ सिर्फ स्पेशली 2 लोग रहते हैं, चाहे बिजनेसमैन हो चाहे फिर आप गवर्नमेंट मुलाजिम हो। तो इस वजह से यहाँ पे लोगों का जो रहना हो जाता है, लोग रह जाते हैं इस वजह से, वरना तो कोई और आम बंदा यहाँ पर नहीं रहता यहाँ पे, क्योंकि रहना जो है आसान काम नहीं है। ये देख लें आप पीछे डैमिनो पिज़्ज़ा, बड़ा इसका पिज़्ज़ा भी टेस्टी होता है, हमने यूज़ करा, खाने में टेस्टी मज़ा आता है। गाइस आप ये देख रहे हैं, ये सामने स्टॉप स्टेशन का मेट्रो स्टेशन, ये देखें ये मेट्रो आ रही है। बड़ा इस मेट्रो बस में बैठे तो बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा मज़ा आता है। सर्दियों में गर्म होती है और गर्मियों में ठंडी होती है, बड़ा अच्छा लगता है। मेरा ज़्यादातर इसी में आना जाना होता है। इस्लामाबाद का मैं आपको व्यू दिखा रहा हूँ, आप देखें, आपको इंशाल्लाह ताला इतनी पसंद आएगी ये वीडियो। गाइस मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसे बारिश हो रही हो, खूबसूरत मौसम हो, उसमें फिर तो पराठा खाएं और चाय पिएँ तो मज़ा ही अलग होता है। ये देखें न्यू कोयटा इस्लामाबाद, बड़े अच्छे इसके भी पराठे होते हैं, चाय होती है। वैसे तो कोयटा होटल के चाय और पराठा जहाँ भी आप खाएंगे अच्छा होता है, क्योंकि लजीज होता है, टेस्टी होता है। ये देखें गाइस सफाई हो रही है, हर जगह आपको यहाँ पे सफाई मिलेगी। वो देखें स्वीपर सफाई कर रहे हैं। ये देखिए कितना अच्छा होटल बना हुआ है, खूबसूरत। ये 2 होटल बड़े खूबसूरत बने। ज़्यादा तो लोग यहाँ पे आते तो स्टे करते हैं, कोई आउट ऑफ साइट कंट्री से या सिटी से आते हैं। गाइस ये देख रहे हैं, ये सामने एक खूबसूरत सा चर्च बना हुआ है, बहुत ही ब्यूटीफुल चर्च है। ये देखिए, ये देखिए गाइस आप ये देख रहे हैं, यहाँ हर जगह इसी तरह इन्होंने खूबसूरत लोगों के लिए बैठने के लिए इंतज़ाम किया होता है। बहुत खूबसूरत इन्होंने लोगों के लिए बनाई होती हैं साइडें, ताकि लोगों को बारिश से धूप से बचाया जाए। हर जगह ये आपको मिलेगा। इस्लामाबाद में आप जिस जगह भी जाएंगे आपको ऐसे खूबसूरत हट टाइप नुमा मिलेंगे, मुझे बड़े अच्छे लगते हैं यहाँ। गाइस आप मेरे पीछे देख रहे हैं, यहाँ इस तरह बस स्टैंड भी बनाए होते हैं खूबसूरत, के लोग आएँ बस के लिए, साइडों में इधर उधर खड़े ना हो बस स्टैंड के नीचे, क्योंकि बारिश से भी बचाते हैं बस स्टैंड, धूप से भी बचाता है। इस वजह से यहाँ हर जगह आपको बस स्टैंड बनाए हुए नज़र आएंगे। इस्लामाबाद में यही खासियत है, जब भी लोग, हर कोई इस्लामाबाद आना चाहता है लेकिन बस आ नहीं सकते, क्योंकि लाज़िम बात है यहाँ आपका, मैंने आपको पहले भी बताया था, गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ और बिजनेसमैन लोग ज़्यादा होते हैं। आम बंदा जो है बहुत मुश्किल है, जिसका कोई अपना साइड बिजनेस छोटा मोटा कोई काम हो, वो बंदा नहीं रह सकता। गाइस मेरी मॉर्निंग वॉक ख़त्म हो गई है,
और काफ़ी टाइम हो गया है, घर से कॉल भी आ रही थी, तो मैंने कहा मैं अभी आ रहा हूँ। यार मेरे पीछे देख रहे हैं, ये घर के पास हरियाली है, हर घर की साइड पे आपको इतनी ग्रीनरी मिलेगी, खूबसूरत, हर साइडों में आपको ग्रीनरी मिलेगी। यही तो मैं कहता हूँ इस्लामाबाद इज़ द बेस्ट सिटी। इस्लामाबाद जैसा और कोई सिटी नहीं है। अब मैं घर के पास आ चुका हूँ, घर के करीब हूँ, और इंशाल्लाह ताला मैं आपसे इजाज़त अब लूँगा थोड़ी देर में, क्योंकि अब काफ़ी टाइम हो चुका है। अब जाऊँगा इंशाल्लाह ताला, फ्रेश होके ब्रेकफास्ट किया जाएगा। घर वाले भी कह रहे होंगे कि भाई ब्रेकफास्ट लाना था। ये हमारे अब्बा और वाइफ कहेंगी किधर हस्बैंड चले गए। तो इंशाल्लाह ताला मैं आपसे फिर मिलूँगा इंशाल्लाह एक न्यू वीडियो में, न्यू लोकेशन पे। इसी तरह खूबसूरत अगर मनाजिर होंगे और आपको दिखाऊंगा। इस्लामाबाद की तो मैंने आपको बोला था, हर साइट, हर जगह खूबसूरत है। चाहे ब्लू एरिया ले लें, F6 ले लें, F7 ले लें, F10 ले लें, अदरवाइज़ आप रेड जोन चले जाएं, आपको हर जगह ब्यूटीफुल लगेगी, खूबसूरत लगेगी। इंशाल्लाह ताला आपको अल्लाह ने चाहा ज़िंदगी सेहत दे सबको, मुझे, आप लोगों को। फिर इंशाल्लाह एक न्यू वीडियो के साथ मैं हाज़िर होऊंगा। जब तक मुझे इजाज़त दीजिए, और इजाज़त लेने से पहले हमेशा की तरह मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे एक न्यू वीडियो और न्यू लोकेशन के साथ। जब तक मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।